गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और पहुंच चुके हैं अपने लॉफ्ट में। अपने सारे कबूतर खेल रहे हैं, दाना खा लिया उन्होंने। विजी को कॉलर दौड़ा रहा है और ये आदि है जो बच्चे देखने की तैयारी कर रहा है। काफ़ी देर से बैठा हुआ है और बच्चे को देख रहा है वह बच्चा दाना खा रहा है या नहीं। और सारे कबूतर आराम से धूप ले रहे हैं और आदि को देखो कैसे बैठा हुआ है। सुबह से मुंह तक नहीं धोया है इसने और बच्चे को देख रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।